दोस्तों आशा करते बढ़िया होंगे सभी लोग। मैं एक बताना चाहता हूँ, एक मेरे पास एक चिड़िया है, इतना लगाव हो गया है कि यहाँ से जब तक खा पी के जाएगी नहीं, आएगी तो खा पी के ही जाएगी, उससे पहले जाएगी नहीं। और आज तो इसको शायद बारिश हो रही है ना हमारे यहाँ, तो सर्दी लग गई है, इसके लिए थोड़ी उदास दिखाई दे रही है। सर्दी लग गई है इसके लिए थोड़ी उदास, आज उदास सी दिखाई दे रही है। इसलिए इसको थोड़ा हिला के पहुँचा के इसको सही करने की आशा करें।